मोरवन जंगल में सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका था। चारों तरफ ठंडी हवाएं चल रही थी। सभी पक्षी अपने घोंसले में ठिठुरते हुए बैठे थे। जहाँ सभी पक्षी ठंड से परेशान थे, वहीं उस जंगल में एक सूखी घास का घोंसला था, जिसमें मीना चिड़िया अपने बेटे कुकू के साथ रहती थी। उनका घर बहुत ही कमज़ोर था, जगह जगह से टूटा हुआ था। मीना चिड़िया दूसरों के खेतों में काम किया करती थी। क्या बात है कुकू बेटा, तुम इतना परेशान क्यों लग रहे हो? मम्मा मम्मा मुझे बहुत डर लग रहा है, क्योंकि ठंड का मौसम शुरू हो चुका है। कभी भी ठंड पड़ सकती है और हमारा घोंसला भी बहुत कमज़ोर है, ये भी कभी भी टूट सकता है। तुम चिंता मत करो बेटा कुकू, मैं कल ही जाकर मालिक से कुछ पैसे लेकर घोंसले में सुधार कर लूँगी। ऐसी देखते देखते ठंड बढ़ जाती है, शाम हो जाती है, ठंडी हवाएं चलने लगती हैं। मामा देखो ना, बाहर जाकर कितनी जोरों से बर्फ गिर रही है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है। ठंड भी बढ़ती जा रही है और मुझे ठंड भी लग रहा है। तुम चिंता मत करो कुकू बेटा, बस अब तुम सो जाओ, मैं किसी तरह घोंसला ठीक कर लूँगी। जैसे तैसे कुकू सो जाता है, लेकिन रात भर चिंता में मीना चिड़िया नहीं सोती और वह रात भर सोचते रहती है कि वह अपना घोंसला कैसे ठीक करेगी। सुबह होते ही मीना चिड़िया टोटे के घर पैसे मांगने चली जाती है। टोटी बहन, क्या आप मुझे थोड़े पैसे उधार दे सकती है? ठंड काफ़ी बढ़ चुकी है, कभी भी बर्फ के चादर मेरे घोंसले पर गिर सकता है। मेरा घोंसला बहुत ही कमज़ोर है, मुझे अपना घोंसला ठीक करना है। माफ़ करना मीना, पर मेरे पास पैसे नहीं हैं। अगर तुम कुछ दिन इंतज़ार करोगी तो मैं तुम्हें पैसे दे सकती हूँ। कोई बात नहीं टोटी बहन, मैं कैसे जैसे तैसे करके इंतजाम कर लूँगी। मीना चिड़िया परेशान हो जाती है और वो वहाँ से चल जाती है और उड़ते उड़ते वह नीलू कौवी के घर के पास चली जाती है और वह अपनी सारी परेशानी बताने लगती है। मुझे माफ़ करना मीना, पर मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं तुम्हारी मदद कर सकूं, लेकिन फिर भी मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं। वो कैसे नीलू बहन? अगर आज रात काफ़ी ठंड बढ़ जाएगी तो तुम मेरे घर चले आना, मैं तुम्हें अपने घर में शरण दे दूंगा। धन्यवाद नीलू बहन, आप ना होती तो हमारा क्या होता। कोई बात नहीं मीना, तुम तो हमारी दोस्त हो और दोस्त ही दोस्त के काम आते हैं। मैं तो तुम्हारे लिए इतना कर ही सकती हूँ। मीना चिड़िया खुश होकर अपने घर चली जाती है। रात में ठंड काफ़ी बढ़ जाती है, फिर से बर्फ़ की बारिश होने लगती है और मीना चिड़िया का घर जोरों से हिलने लगता है। मम्मा मम्मा देखो ना, हमारा घर जोरों से हिल रहा है, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। कुकू बेटा, अब हमें यह घर छोड़कर जाना होगा। लेकिन मम्मा, हम इतनी तेज ठंड में कहाँ जाएंगे? बेटा, हम नीलू बहन के घर जाएंगे, वह हमारी मदद जरूर करेंगी। जैसे मीना चिड़िया अपने बेटे कुकू को लेकर घर से बाहर निकलती है, उनका घोंसला टूट जाता है। तेज ठंड की बारिश में वह अपने नीलू कौवी के घर चली जाती है। नीलू बहन, ठंड काफ़ी है, बर्फ की वजह से मेरी घोंसला टूट गया। दरवाज़ा खोलो, दरवाज़ा खोलो। नीलू कौवी चुपचाप घोंसले में बैठी हुई थी और मीना चिड़िया की बातें सुन रही थी, लेकिन वह कुछ नहीं बोल रही थी। बाहर मीना चिड़िया मदद के लिए आवाज़ लगा रही थी। मीना, मेरा घोंसला बहुत कमज़ोर है, हमें रहने का तो ठिकाना नहीं। मुझे क्या पता था कि तुम्हारा घोंसला आज ही टूट जाएगा। तुम चली जाओ, मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती। यह सुनकर मीना चिड़िया उदास हो जाती है और वह वहाँ से उड़ते उड़ते इंसानों की दुनिया में चली जाती है। वहाँ वह एक लड़की खड़ी थी और वह बाहर ठंड का मज़ा ले रही थी। मीना चिड़िया अपने बेटे के लिए और अपने लिए रहने के लिए जगह मांगने लगती है। बहन, मैं और मेरे बेटे बहुत ही मजबूरी में है, आप हमारी मदद कीजिए। हमारा रहने का ठिकाना अभी कहीं नहीं है, हमारा घर टूट चुका है। कोई बात नहीं, मैं अभी कुछ ही इंतज़ाम करती हूँ।
वह लड़की अपने घर से एक ड्राम लेकर आती है और उसी में मीना चिड़िया को रहने के लिए कह देती है, ये लो ड्राम, तुम इसमें ठंड से बच सकती हो। धन्यवाद, आपने मेरी बहुत बड़ी मदद की है। मैं आपकी एहसान कभी नहीं भूलूंगी। मीना चिड़िया अपने बेटे कुकू को लेकर ड्रम के अंदर चली जाती है और वहाँ रहने। ड्रम अंदर से देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। मम्मा, यह तो हमारे घोंसले से भी ज़्यादा सुंदर है। अब हम यहीं रहेंगे और कहीं नहीं जाएंगे। ठीक है कुकू बेटा, अब हम यहीं रहेंगे। मीना चिड़िया और कुकू वहाँ खुशी खुशी रहने लगते हैं।